सईदना इब्राहिम सलाद मेहमान नवाज बड़े मशहूर थे मान ढूंढ कर आए और उसको साथ बैठाया और बोले बैठ मेरे साथ खाना खा तो आपकी आदत मुबारक थी कि जब भी आप खाना खाते थे कोई भी काम करते थे तो आप रब तला का नाम लेते थे और यह हदीसें मुबारक है कि जब घर का दरवाजा बंद करें तो रब तला का नाम लेकर करें शैतान दाखिल नहीं हो सकेगा जब भी दरवाज़ा खोलें रब तला का नाम लेकर खोलें, कोई भी काम करें रब ताला का नाम लेकर करें उसमें बरकत होगी तो आपने अपने उस मेहमान को बोला कि पढ़ बिसमिल्लर रहीम अल्लाह का नाम लेकर खाना शुरू करें कहने लगा मैं तो नहीं पढ़ूँगा मैं तो गैर मुस्लिम हूँ खाना खिलाना है तो खिला मैं अपने बुतों के साथ बेवफाई नहीं कर सकता मैं अपने महबूदों को छोड़ नहीं सकता तेरे खाने के पीछे तो हज़रत इब्राहिम अलग सलात वम आगे से फरमाने लगे अगर तू अपने झूठे खुदाओं को नहीं छोड़ सकता तो मैं अपने खाले के हकीकी को कैसे छोड़ सकता हूँ अगर तू तो रब का नाम नहीं लेने लगा ना तो खाना भी नहीं खा सकता उठ जा यहाँ से वो जो गैर मुस्लिम था वो वहाँ से परेशान हो चला गया आवाज़ आई गैब से क्या इब्राहिम ये क्या किया आज मेरा बंदा नाराज़ करके भेज दिया हज़रत तो इब्राहिम अलह सलात सलाम अर्ज़ करने लगे बारी ताला, वो गैर मुस्लिम था वो आपका नाम नहीं ले रहा था मैं कैसे उसको खाना खिला देता तो आपने अल्लाह इज़्ज़त ने आगे से फरमाया कि इब्राहीम ज़रा बताओ उसकी उम्र कितना है कहने लगे पिछला पहर गए साठ सत्तर साल तो गुजर ही गए होंगे तो रब तआला ने फरमाया कि इब्राहिम इतना अरसा हो गया मैं भी तो उसको खिला रहा हूँ नाम तो वो मेरा भी नहीं लेता मेरे मेरे कब्जा में सब कुछ है लेकिन इतना अरसा से मैं भी तो खिला रहा था एक वक्त का खाना तेरे पास वो खाने आ गया तो तूने एक बात से उसको ठुकरा दिया तो हज़रत इब्राहीम अलैहि ही व सलाम आप उस बंदे को ढूंढने निकले वो काफ़ी दूर जा चुका था जब देखा कि वो सामने जाहिर हुआ आवाज़ लगाई कि अल्लाह के बंदे तू नाराज़ हो के जा रहे हैं। आ जा वापस खाना खा ले तो वो कहने लगा मैं रब का नाम नहीं लूँगा तो हज़रत ब्राहीम सलात व्लाम फरमाने लगे तो रब का नाम ना ले तो उठ के चला गया था रब तला की तरफ से हुक्म आया था कि आज तूने मेरा बंदा नाराज़ कर दिया है तो वो जो गैर मुस्लिम था वो कहने लगा रब तला ये फरमा रहा है और इतना प्यारा ये दीन है कि ग़ैर मुसलमों के लिए भी प्यार इतना ज़्यादा गया तो वो जो ग़ैर मुस्लिम था वो कहने लगा कि खाना बाद में खाएंगे पहले मुझे अपना गुलाम बनाएं आप पहले मुझे अपना ग़ुलाम बनाए खाना बाद में खाएंगे तो हमारी हालत क्या होती है जब भी कोई बंदा आएगा ना खाना खाने के लिए या हमारे दस्तर खान पर बैठेगा पहले उसको ना हमारी तारीफ़ की एक तस्वीर पढ़नी पड़ेगी कि जी ये फ़ला शेख साहब ने ये फ़लाँ वटेरे साहब ने ये मलिक साहब ने ये जी दावत की है तो ये माशाल्लाह इनका बड़ा नाम है ये हर दफ़ा ये करते हैं वो करते हैं जब तक तस्वीर नहीं ना पड़ी जाएगी वो आपको कुछ देंगे भी नहीं और लोगों को दिखाया जाता है कि भाई मैंने कुछ किया है भाई लोगों को दिखाने के लिए अगर किया ना तो स्वब नहीं है हम खैरात भी कर रहे हैं सदक़ात भी कर रहे हैं जक़ातें भी दे रहे हैं सब कुछ दे रहे हैं लेकिन बरकत नहीं है वजह यह है कि हम नीयत जो रखते हैं उसी के हिसाब से हमें समर मिलता है हमारी नीयत होती है लोगों को दिखाने की फिर उसमें हमें हासिल क्या होगा जिस जात के लिए हम कर रहे हैं वो तो सब कुछ जानता है जिस ज़ात के लिए हम कुर्बानी कर रहे हैं जिनकी सुन्नत को हम जिंदा कर रहे हैं वो तो सब कुछ जानते गए हैं फिर ये सुनत कहाँ से निकल आई कि कुरबानी का जानवर ले उसको मोहल्ले में घुमाया जाए ये सुन्नत कहाँ से निकल आई कि कुर्बानी का गोश्त उसी घर में भेजें जहाँ से गोश्त वापस आए या ये सुन्नत कहाँ से निकल आई जो हमने अपना ली है कि कुर्बानी का गोश्त जो है ना वो फ्रिज में स्टोर करेंगे और फिर बाद में मसले पूछे जाते हैं कि जी ये इस महीने में खाना जायज़ है कि नहीं है जिस शहर में हालत ये हो कि ग़रीबों को एक वक्त का खाना मैसर ना हो और वहाँ के मुसलमान ये मसले पूछ रहे हो कि मुहर्रम में गोश्त खाना जायज़ है कि नहीं जहाँ पर गरीब इतना ज़्यादा हो मैं तो ये कहता हूँ कुर्बानी वाले दिन भी गोश्त नहीं खाना चाहिए सारा उनको भी देना चाहिए सारा उनमें तकसीम करना चाहिए जो बेचारे पूरा साल इंतज़ार करते हैं जो गरीब पूरा साल इंतज़ार करते हैं कि साल बाद कुर्बानी आएगी और हमें भी गोश्त खाने को मिलेगा लेकिन अफसोस कि हमने कुर्बानी की तो अमीरों के लिए की हमने कुर्बानी की तो अपनी दोस्ती बढ़ाने के लिए की हमने कुर्बानी की तो इस तरह की कि हम फिर बाद में उसको जो है ना वो गिले शिकवे कर रहे होते हैं शिकायत कर रहे होते हैं यार देख मैंने कुर्बानी की थी मैंने तुझे गोश्त दिया था तूने नहीं दिया था ऐसे ही होता है या जब कुर्बानी की जाती है अच्छा अच्छा गोश्त साइड पे कर लिया जाता है बाकी सारा जो है ना तकसीम कर दिया जाता है ये कुर्बानी नहीं है कुर्बानी का मकसद है रब तला की रजा हासिल करने के लिए उसकी खुशनुदी हासिल करने के लिए रब तला के नाम पर रब तला के रास्ते में कुर्बानी करना दिखावा करना नहीं